आयुष, आप देख रहे हैं टेक फैक्ट्री। आज मैं लाया हूँ आपके लिए कमाल का गेमिंग कीबोर्ड जो कि मैकेनिकल स्विचेस के साथ आता है। यह है कॉस्मिक ड्रॉइड की तरफ से सीरियस, बहुत ही कमाल का और आरजीबी का तड़का भड़का आपको इसमें देखने को मिलता है, बहुत ही कमाल का है। तो चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं इसकी और देखते हैं कैसा आता है। तो हमको यहाँ पे मिलता है सबसे पहले की पुलर की निकालने के काम में आता है। मैंने इसकी केबल की बात करें तो यहाँ पे आपको माइक्रो केबल देखने को मिलती है। ये देखिए, केबल की क्वालिटी एकदम रबर वाली नॉर्मल है। इसमें यहाँ पे टाइप सी होता तो ज़्यादा बेटर होता। पैकेजिंग तो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। आप साउंड सुन सकते हैं इसे, ये देखिए काफ़ी प्यारा साउंड यहाँ पे, क्लिकी फील होता है यहाँ पे। ये ब्लू स्विचेस के साथ आता है, आपको दिखाऊंगा अभी। प्यारी फिनिशिंग है यहाँ पे। तो उसमें चीज़ बता दें, मेटल फिनिश है यहाँ पे, देख सकते हैं आप, एल्यूमिनियम की फिनिश है। बैक साइड बात करें तो बैक साइड की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, प्लास्टिक की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है यहाँ पे। की के साउंड की बात करें तो की की साउंड भी काफ़ी अच्छी है, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। ये रोलर्स भी दिए हैं यहाँ पे दो, आपको बताऊंगा सारे फीचर्स इसके। सबसे पहले इसको ऑन करते हैं, देखिए ब्राइटनेस कुछ ज़्यादा हाई नहीं लगती है, मीडियम ब्राइटनेस है इसकी। ऐसा आई थिंक मेरे रिंग लाइट भी जल रहा था इसलिए आपको ज़्यादा अच्छे से नहीं दिख रही होगी। बाकी मैं इसके बी रोल में अच्छे से डाल दूंगा इसकी। तो दोस्तों, कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाला GK14 सीरीज ये कि बहुत ही कमाल का गेमिंग कीबोर्ड है। ये ब्लूटूथ पे वर्क करता है, इसको आप वायर्ड एंड वायरलेस दोनों तरीके से यूज कर सकते हैं। जो कि आता है ऑप्टिमम की ब्लू स्विचेस के साथ। ये काफ़ी अच्छी गेमिंग स्विचेस मानी जाती हैं। ब्लू स्विचेस आपको काफ़ी क्लिकी फील देती हैं। तो दोस्तों, इसमें आपको एंटी घोस्टिंग का सपोर्ट देखने को मिलता है। ब्लूटूथ के साथ आपको 6 की एंटी घोस्टिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा एंड केबल के साथ आपको ऑल की एंटी घोस्टिंग सपोर्ट देखने को मिलेगा। एंटी घोस्टिंग ये होता है कि आप जब एक ही कीबोर्ड पर मल्टीप्लेयर गेम खेलते हो तो आप कोई भी की फेलियर का चांस नहीं होता है। और ये कीबोर्ड जो 85 की के साथ आता है, इसमें हर की में आपको पर की RGB देखने को मिलेगी। एंड दोस्तों, ये कीबोर्ड फुली RGB बैकलाइट के साथ आता है। इसमें आपको 18 तरीके के इफेक्ट देखने को मिलते हैं, 15 ब्राइटनेस एडजस्टमेंट देखने को मिल जाते हैं। तो मुझे इसका ड्रॉप पॉइंट ये लगता है कि इसके साथ एक सॉफ्टवेयर सपोर्ट देना था, बट यहाँ पे कंपनी ने कोई भी सॉफ्टवेयर सपोर्ट नहीं दिया है। ये काफ़ी नेगेटिव पॉइंट है इसके लिए। यहाँ पे ब्लूटूथ रेंज की बात करें तो इसकी ब्लूटूथ रेंज है 10 मीटर एंड केबल की लेंथ देखने को मिल जाती है आपको 1.5 मीटर, जो कि एक माइक्रो USB है। यहाँ पे टाइप C होती तो ज़्यादा बेटर होता। और जो ऑप्टिमम की स्विचेस लगी हुई हैं उनकी लाइफ की बात करें तो लाइफ आपको 60 मिलियन हिट्स देखने को मिल जाती है। आपकी ज़िंदगी खत्म हो जाएगी लेकिन इसके हिट्स खत्म नहीं होंगे। तो दोस्तों, मेरे एक्सपीरियंस की बात करें तो यहाँ पे जो मेरा एक्सपीरियंस है वो 15 दिन का है। 15 दिन पहले ही मैंने इसे बाय किया है। यहाँ पे गेमिंग भी बहुत स्मूथ देखने को मिलती है। ब्लूटूथ पर भी खेलने पे ऐसा नहीं लगता है कि आप उसे ब्लूटूथ कीबोर्ड पर खेल रहे हो, ऐसा लगता है कि कोई वायर्ड कीबोर्ड ही यूज़ कर रहे हो। तो दोस्तों, आप गेमिंग ज़्यादा पसंद करते हो तो आप गेमिंग खेलते टाइम इसको वायर्ड पे स्विच कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो 4500 का गेमिंग कीबोर्ड काफ़ी अच्छा है, वैल्यू फॉर मनी। आप लेना चाहें तो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, ले लीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। टाटा बाय बाय। We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all